दोस्तों आपने कई बैल या फिर कई बुल देखी होंगी जिनकी कीमत हजारों में होती होंगी या फिर लाखों में होती होंगी। लेकिन दोस्तों कभी आपने ऐसा बुल देखा है जिसकी कीमत 90 करोड़ रुपए हो? तो दोस्तों मिलिए इससे। इस बुल की कीमत 90 करोड़ रुपए है। तो दोस्तों ऐसे बुल्स को बेल्जियन बुल के नाम से जाना जाता है क्योंकि दिखने में बिल्कुल बॉडी बिल्डर की तरह होते हैं। तो दोस्तों इस बुल का वजन लगभग 1500 किलोग्राम है। तो दोस्तों इस बुल की रोज की डाइट में आपको बताऊं तो आप बिल्कुल शॉक हो जाएंगे। ये बुल रोज लगभग 35 लीटर दूध पीता है और 25 किलोग्राम सेब खाता है और तो और ये रोज 10 केजी घी भी पीता है। तो दोस्तों एक बात तो आप समझ गए होंगे कि इसको पालना आम आदमी के बस की बात नहीं है और ये दिखने में भले ही बॉडी बिल्डर जैसे हों लेकिन ये काफी शांत स्वभाव के होते हैं।